নমস্কার আপনারা দেখছেন নিউজ ভ্যানগার্ড সঙ্গে রয়েছে আমি শুভেন্দু আমরা সকাল সকালই দেখেছিলাম পুলিশ হেডকোয়ার্টার সংলগ্ন অঞ্চলে একটি বাড়িতে যে বিস্ফোরণ ব্যাপক বিস্ফোরণ হয়েছিল যার ফলে সেই বাড়ির বস বাড়িতে বসবাসকারী দুই স্বামী স্ত্রী তারা সেই ওপর থেকে পড়ে গিয়েছিলেন অবশেষে সেই ঘটনার তদন্ত শুরু হয়েছে এমন কি সেই প্রাথমিক তদন্তের পর যে তথ্য সামনে উঠে আসছে যে বাথরুমের মধ্যে প্রচুর পরিমাণে মিথেন গ্যাস এবং অক্সিজেন সিলিন্ডার থাকার ফলে সেই দুটি গ্যাস মিলে গিয়ে কিন্তু বিষক্রিয়ার ফলে এই বিস্ফোরণ ঘটেছে ব্যাপক বিস্ফোরণ হয়েছিল এবং আমরা দেখেছি সেই বহুতল থেকে স্বামী স্ত্রী তারা দুজনেই কিন্তু নিচে পড়ে গিয়েছেন বর্তমানে আহত অবস্থায় তারা চিকিৎসারত রয়েছেন তবে এই ঘটনা সামনে আসতেই এই চাঞ্চল্যকর ঘটনা সামনে আসতে কিন্তু রহস্য দানাবাদে শুরু করে যে ঠিক কী কারণে বিস্ফোরণ হয়েছে এবং পুলিশ তৎক্ষণাৎ তদন্ত শুরু করে অবশেষে গোটা দিন পর আমরা জানতে পারছি এবং সেই খবর সরাসরি একদম নিউজ ভ্যানগার্ডের পর্দায় আপনাদের দেখাচ্ছি যে বাথরুমে প্রচুর পরিমাণে মিথেন গ্যাস স্টোর করে রাখা ছিল পাশাপাশি অক্সিজেন সিলিন্ডার থেকে অক্সিজেন লিক করার ফলে এই দুর্ঘটনা হয়েছে বা এই বিস্ফোরণ হয়েছে গোটা ঘটনা নিয়ে প্রাথমিক তদন্তের পরে কিন্তু এমনটাই অনুমান করছে পুলিশ এই গোটা বিষয়ে সংবাদ মাধ্যমকে কি জানিয়েছেন পশ্চিম পশ্চিম জেলার এসপি কি জানিয়েছেন শোনাবো एक्चुअली इधर हमारा एस पी ऑफिस का सामने एक शिवालय अपार्टमेंट है उसके पीछे एक लाउड एक्सपोजन हुआ कल अराउंड ट्वेल्व थर्टीस में उसमें दो उसमें एक डॉक्टर रहते हैं और एक उनका वाइफ रहते हैं उन दोनों का इंजरी हुआ था वो खिड़की से बाहर गिर गए थे अभी उनका कंडीशन डॉक्टर का अभी स्टेबल है हस्बैंड का वाइफ का कुछ अभी भी ट्रीटमेंट चल रहा है तो ये हम लोग इमिडिएटली जो डिजास्टर मैनेजमेंट टीम है फोरेंसिक मैं सबको बुलाया था और पी का भी सबका जो इमरजेंसी टीम है फायर सर्विस सबको बुलाया था अभी जस्ट अभी फोरेंसिक का एग्जामिनेशन हुआ है उनका ये ओपिनियन है तो ये कि ये एक्सप्लोजिव नेचर नहीं है मतलब बाहर से कोई एक्सप्लोजिव ऐसे कुछ नहीं है ऐसे कुछ नहीं मिला है मेनली इसका ग्लेशियस गैस के वजह से ऐसा हुआ ऐसे बोल रहे हैं क्योंकि सुना है कि इसके घर में एक ऑक्सीजन सिलेंडर मिला है तो वो लीक हो रहा था तो उसका बाथरूम से भी अजीब सा स्मेल आ रहा है ये एक्चुअली मीथेन का स्मेल आ रहा है नॉर्मली फोरेंसिक का तो ओपिनियन है कि मीथेन नॉर्मली बाथरूम लेकर जैसे चेंबर वगैरह हो ब्लॉक होने से मीथेन गैस ज्यादा प्रोड्यूस होता है और इनका घर ऐसा है कि बहुत ही कंजेस्टेड टाइप है और एयर ज्यादा बाहर नहीं जा सकता है ऐसा क्लोज कर तो शायद उनको अपने मितिन गैस बिल्डअप होकर ऑक्सीजन भी लीक हो रहा था तो ये जब मितिन और ऑक्सीजन एक, एक सही प्रोपोर्शन में अगर मिल गया तो बहुत लाउड एक्सप्लोजन हो हो सकता है तो यही मेन रीज़न वो, वो लोग बता रहे फिर भी वो लोगों ने कुछ सैंपल्स लिया है जो खमोड़ का लिक्विड है उसको उसका वाटर का सैंपल और फ्लश का सैंपल और आ, कुछ आ, पार्टिकल्स जो पड़ा है उसका भी सैंपल लिया है उसका भी एग्जामिनेशन कर रहे हैं और एग्जामिनेशन करने के बाद कंप्लीट डिटेल्स आ, आ जाएगा अभी प्रीमियर इंक्वायरी में यही कि कोई ऐसा एक्सप्लोजिव ऐसा कुछ नहीं है ग्लेशियस ही एक्सीडेंटल इंगेजर है जो डॉक्टर है उसके साथ क्या बातचीत हुआ आप लोग हाँ हमारा आयोग गए थे बात किया है डॉक्टर स्टेबल है उनका कंडीशन ठीक ठाक है वो लोग भी बोल रहे थे कि उसमें वो भी जब सो रहे थे सडनली एक एक्सप्लोजन हुआ एक ही झटके में एक बड़ा फायर बॉल जैसा आया नेबर्स भी देखा है और ये खिड़की से बाहर मतलब इतना फोर्सेबल एक्सप्लोजन था कि दोनों हस्बैंड एंड वाइफ खिड़की से विथ खिड़की भी टूट गया उनका जो ग्रिल है वो भी टूट गया और ये पूरा जाके नेक्स्ट बिल्डिंग का जो कॉम्पाउंड है उसमें टूट गया मिथेल गैस से कि इतना बड़ा हाँ है। है। मतलब वो ये मतलब ये मिथेल बहुत ही कम्बस्टेबल गैस है और जब ये सही से मिल जाता है वो कैलोरीफिक वैल्यू जो बोलते हैं उसका बहुत हाई है तो इसका जो इम्पैक्ट होता है बहुत ज़्यादा होता है थैंक यू थैंक यू একেবারেই শুনলেন এসপি ঠিক কি জানাচ্ছেন সকালবেলা যে বিস্ফোরণ হয়েছিল আবারও জানিয়ে রাখবো সকালবেলা পুলিশ হেডকোয়ার্টার সংলগ্ন অঞ্চলে যে বিস্ফোরণ হয়েছিল সেই বিস্ফোরণের রহস্য অবশেষে উন্মোচন করল আগরতলার পুলিশ এবং পশ্চিম জেলার এসপি সেই ঘটনা নিয়ে বিস্তারিত জানালেন প্রাথমিকভাবে অনুমান করা হচ্ছে বাথরুমে বা শৌচালয়ে প্রচুর পরিমাণ মিথেন গ্যাস স্টোর করে রাখা ছিল মজুদ করে রাখা ছিল এবং অক্সিজেন সিলিন্ডার লিক হয়েছিল যে কারণে বিক্রিয়া ঘটে এই মারাত্মক বিস্ফোরণ হয়েছিল বিস্ফোরণের পর থেকেই রহস্যের দানা বেঁধেছিল একের পর এক রহস্য দানা বেঁধেছিল যে ঠিক কি কারণে বিস্ফোরণ হয়েছিল অবশেষে সেই রহস্য উদ্ঘাটন করল পুলিশ সংবাদ এখনকার মতো এই পর্যন্তই পরবর্তী আপডেটগুলির জন্য চোখ এখন শুধুমাত্র নিউজ ওয়ান গার্ডের পর্দায়